मैं हूं आपकी होस्ट वीना मलिक एंड आई वेलकम यू टू मस्तियां। गुज़श्ता साल भारत में एक स्कैम सामने आया। तमिलनाडु के 28 नौजवानों को रेलवे में भर्ती का झांसा देकर नौसरबाजों ने उनसे 2.5 करोड़ रुपए लूट लिए और ना सिर्फ उनसे पैसे बटोरे बल्कि उन्हें दिल्ली रेलवे स्टेशन पर बुलाकर उनकी ट्रेनिंग भी शुरू कर दी। वो तो उन्हें बाद में पता चला कि उन्हें बकरा बना दिया गया। वैसे कुछ दिन पहले हमारे यहाँ भी रेलवे में भर्तियों का एक इश्तहार वायरल हुआ था। बेरोजगारी से तंग नौजवानों में खुशी की लहर दौड़ गई थी। कोई इन जॉब से मुतालिक इन्फॉर्मेशन तलाश कर रहा था तो कोई हसबे रिवायत सिफारिश ढूंढ रहा था, लेकिन किसी ने ये नहीं सोचा कि भाई रेलवे का महकमा तो अरसा दराज से खसारे में चल रहा है। जब पुराने मुलाजमीन को देने के लिए तनख्वाहें नहीं हैं तो नई भर्तियाँ कहाँ से होंगी। इन्हीं भर्तियों की हकीकत जानने के लिए चलते हैं आज रेलवे स्टेशन। चले बहुत मुबारक पलवान जी, तुहाडे पट्ठे ने कंध च मारिया चुक चुक के पलवान नूं। 1000 रुपया सुटिया मैं तुहाडे पट्ठे दे उत्ते। इंज करके गिची मरोड़ के जो जमीन ना लाया ना, इसलिए उहदे हाथ खड़ा कीता ने कहा मैं हार गया। मैं कहा जी ओ पलवान, मैं नारे मारे तुहाडे नां दे उत्ते। मैं इत्थों वगाता पऊगा तेरे मुँह ते मारना। की होया? ओ जेरा टट्ठा है ओ मेरा पट्ठा सी। ओ तुहाडा पट्ठा सी? ओ मेरा ही पट्ठा सी और उल्लू दा पट्ठा सी। 500 रुपया तुसीं वापस करना मैनू। ओ कादा तुहाडे बच्चियां ने लुट्टे ने उत्ते पै। ਓਏ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਕੀ? ਇਹ ਬੱਚੇ ਤਾਂ ਸ਼ਾਦੀ ਵਿਆਹ ਦੇ ਔਰ ਕੁਸ਼ਤੀਆਂ ਦੇ ਕਜ਼ਾਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਲੇਕਿਨ ਪੈਸੇ ਮੈਂ ਪਲਵਾਨ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੀ ਲੈਣੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਪੱਠਾ ਸਮਝਿਆ। ਉਹ ਪੁੱਤਰ, ਉਹ ਜਿੱਦਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਪੈਸੇ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਇਹ ਤੂੰ ਗੱਲ ਸੁਣੀ ਹੋਣੀ। ਕਈ ਮੁਫਕਰਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬੱਚੇ ਗੈਰ ਸਿਆਸੀ ਹੋਤੇ। ਪਲਵਾਨ ਜੀ ਆਪਣੇ ਦਿਨ ਚੇਂਜ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਹ ਕਿਤੇ ਠੇਕੇ ਤੇ ਮੁਲਕ ਚੈਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਦੇਤਾ? ਨਹੀਂ ਪਲਵਾਨ ਜੀ, ਪਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਕਹਿਣੀ ਸੀ। ਇਹ ਗਵਾਹ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਪੈਸਾ ਆ ਰਿਹਾ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਪੈਸਾ ਆ ਜਾਏ ਅਮੀਰ ਬੰਦਾ ਬਣ ਜਾਊਗਾ, ਆਜ਼ਾਨਾ ਤੌਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਣ ਲਈ ਜ਼ਰੂਰ ਆਇਆ ਕਰਾਂ। ਲੋਟਰੀ ਨਿਕਲ ਆਈ ਹੈ ਆਪਕੀ? ਕਿਸ ਸਮੇਂ ਲੋਟਰੀ ਨਿਕਲੀ ਹੈ? ਦੁਨੀਆ TGV ਟ੍ਰੇਨ ਪੇ ਆ ਗਈ ਹੈ ਔਰ ਆਪ ਯਹਾਂ ਸੁਨਸਾਨ ਰੇਲਵੇ ਸਟੇਸ਼ਨ ਪੇ ਬੈਠੇ ਖਾਬੋ ਖਿਆਲੋਂ ਕੀ ਬਾਤੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ। TGV ਟ੍ਰੇਨ ਕੀ ਜੋ ਸਪੀਡ ਹੈ 574 km/h ਹੈ। ਇਹ ਸਾਡੇ ਇੰਜਨ ਵੇਖ ਲਓ, 120 ਦੀ ਸਪੀਡ ਤੇ ਜਾਣ ਤੇ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ। ਜਿਹੜੇ ਡਰਾਈਵਰ ਨੇ ਉਹ ਚਲਦੀ ਟ੍ਰੇਨ ਤੋਂ ਉਤਰ ਕੇ ਪਕੌੜੇ ਵੀ ਲੈ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਸਮੋਸੇ ਵੀ ਲੈ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਦੌੜ ਕੇ ਫਿਰ ਇੰਜਣ ਵੜ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਸਵੀਟਾਂ ਨੇ ਸਾਡੀਆਂ। ਅੱਛਾ ਇਨ ਬਾਤੋਂ ਕੋ ਛੋੜੇ, ਮੁਝੇ ਇਹ ਬਤਾਏ ਕਿ ਆਪ ਇਹ ਅਮੀਰ ਬਣਨੇ ਕੇ ਕੌਨ ਸੇ ਖਾਬ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈ? ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾ ਕੇ ਆਈਡੀਆ ਦੇ ਦਿਆਂ ਤਾਂ ਕਿ ਫੌਰਨ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਸੇ ਕੰਮ ਨੂੰ ਲੱਗ ਜਾਓ। ਖਾਬ ਤੋਂ ਖਾਬ ਹੈ, ਇਸ ਪੇ ਬੰਦਿਸ਼ ਨਹੀਂ। ਫਰਾਜ਼? ਫਰਾਜ਼ ਕੈਸਾ ਕੋਈ? ਫਰਾਜ਼ ਮੇਰਾ ਕਜ਼ਨ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਚਾਚੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ। ਮੈਂ ਪਰਸੋਂ ਖਾਬ ਵੇਖਿਆ ਨੂਰ ਪੀਰ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ ਕਿ ਮੈਂ ਅੱਜ ਕਰਕੇ ਵੱਡੀ ਪੱਗ ਬੰਨੀ ਹੈ, ਅਮਰੀਕਾ ਨੂੰ ਕਰਜ਼ਾ ਦੇ ਰਹੀ। ਪਲਵਾਨ ਜੀ, ਪਰਸੋਂ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਖਾਬ ਵੇਖਿਆ ਨਾ, ਧੋਤੀ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ 'ਤੇ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਦੌੜਿਆ ਸੀ ਅਤੇ ਕੁੱਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਸਨ, ਤੁਹਾਡੇ ਪੂਰੇ ਜਿਸਮ 'ਤੇ ਪਲਵਾਨ ਜੀ ਮਿੱਟੀ ਲੱਗੀ ਸੀ। ਇਹ ਪਲਵਾਨ ਜੀ ਕਿਸੇ ਖਾੜੇ 'ਚ ਦੌੜੇ ਸੀ? ਇਹ ਖਾਬ ਵੇਖਿਆ ਹੀ ਨਾ। ਹਾਂਜੀ, ਖਾਬ ਤਾਂ ਖਾਬ ਹੁੰਦਾ ਪੁੱਤਰੋ, ਤੇਰੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਵੀ ਧੋਤੀ ਤੂੰ ਹੱਥ ਫੜਾਤੀ ਹੈ। ਖਾਬ ਤੋਂ ਖਾਬ ਹੈ, ਇਨ ਪੇ ਬੰਦਿਸ਼ ਕਿਆ ਨਜ਼ਾਕਤ। ਅਬ ਇਹ ਨਜ਼ਾਕਤ ਕੌਣ ਹੈ? ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਚਾਚੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਫਰਾਜ਼ ਪਾਇਆ ਤੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਤਾਏ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਨਜ਼ਾਕਤ ਨਹੀਂ ਪਾ ਸਕਦੇ। ਪੁੱਤਰ ਚੱਲਦਾ ਖਾਬ ਨਹੀਂ ਰੋਕੀਦਾ, ਅੱਗੇ ਦੱਸ ਮੈਂ ਨਿਕਲਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਿਆ। ਪਲਵਾਨ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਤੂੰ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਸਾਹਮਣੇ 2 ਬੰਦਿਆਂ ਤੈਨੂੰ ਰੋਕਿਆ ਹੈਗਾ। ਅੱਛਾ, ਇਹ 6 ਫੁੱਟ ਕੱਦ ਉਹਨਾਂ ਦਾ? ਪੁੱਤਰ ਐਡਾ ਕੱਦ ਵਾਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੰਦਾ ਰਿਹਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਪਲਵਾਨ ਐਂ ਕਰਕੇ ਤੇਰੇ ਅੱਗੇ ਐਂ ਜਾਏ ਨੇ, ਤੂੰ ਐਂ ਕਰਕੇ ਟੁੱਬੀ ਮਾਰੀ, ਇੱਕ ਪਲਵਾਨ ਦੇ ਧੌਣ ਦੇ ਤੂੰ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਐਂ ਨੀਵਾਂ ਕੀਤਾ, ਦੂਸਰੇ ਪਲਵਾਨ ਨੇ ਤੈਨੂੰ 1 ਛੰਡੀ। ਹੱਥ ਨੂੰ ਤਾਂ ਨਸੀਬ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਕਿਸੇ ਪਲਵਾਨ ਦੀ ਧੌਣ ਤੇ ਆਵੇ। ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਅਚਾਨਕ ਆ ਗਿਆ ਸੀ, ਉਹ ਨੀਵਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਪੈ ਗਿਆ ਸੀ, ਉਸ ਬਾ ਪਲਵਾਨ ਜੀ ਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਪੇੜ ਵੱਜੀ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਹਟ ਜਾਓ ਪਿੱਛੇ, ਦੁਨੀਆ ਇਕੱਠੀ ਹੋ ਗਈ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋ। ਪਲਵਾਨ ਜੀ ਤੁਸੀਂ 15 ਮਿੰਟ ਰੋਏ ਹੋ। ਆਪਣਾ ਮੇਰੇ ਖਾਬਾਂ ਦੇ ਰਾਵੀਅਨ, ਇਹ ਦੱਸੇ ਨਾ ਮੈਂ ਖਾਬ 'ਚ ਰੋਇਆ ਕਿਉਂ? ਉਹ ਪਲਵਾਨ ਜੀ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਪੇੜ ਮਾਰੀ ਨਾ, ਉਹਦੀ ਚੀਚੀ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਖ 'ਚ ਵੱਜ ਗਈ ਸੀ। ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸ ਖਾਬ 'ਚ ਮੇਰਾ ਡੇਲਾ ਬਚਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਪਲਵਾਨ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਗੱਲ ਆਈ ਏ ਕਿ ਪਿੱਛੇ ਜਾ ਕੇ ਛਲਾਂਗ ਮਾਰੋਗੇ ਤੇ ਵੱਡੀ ਵੱਜੇਗੀ, ਖਲੋ ਕੇ ਮਾਰੋਗੇ ਨਹੀਂ ਵੱਜਦੀ। ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਰਿਵਰਸ ਕੀਤਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ, ਪਿੱਛੋਂ ਵੱਜਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਰਕਸ਼ਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਹਮਣੇ ਗਏ, ਸਾਹਮਣੇ ਫਰੂਟ ਦੀ ਰੇਹੜੀ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਉੱਤੇ। ਫਰੂਟ ਵਾਲੇ ਪਲਵਾਨ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਂ ਕਰਕੇ ਵੇਖਿਆ? ਪੁੱਤਰ ਤੇਰੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਤੂੰ 1 ਵਾਰੀ ਮੇਰਾ ਐਲਾਨ ਕਰਾ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਮਿਲਾਂ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਵੀ ਤੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ, ਮੇਰੇ ਖਾਬ ਉਹ ਵੇਖਣ ਲੱਗ ਪਏ। ਸਨਾ ਮਾਕੂਲ ਬੰਦਾ ਹੈਗਾ ਪਲਵਾਨ ਜੀ। ਰੇਹੜੀ ਵਾਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਂ ਕਰਕੇ ਵੇਖਿਆ, ਉਹਨੇ ਫਟਾਫਟ 2 ਸੇਬ 1 ਕੇਲਾ ਐਂ ਕਰਕੇ ਉਹਦਾ ਜੂਸ ਬਣਾਇਆ। ਤੁਸੀਂ ਲੰਮੇ ਪੈ ਸੀ ਰੇਹੜੀ 'ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ 1 ਅੱਖ ਖੁੱਲ੍ਹੀ 1 ਬੰਦ ਸੀ, ਜਿੱਧਰ ਉਂਗਲ ਵੱਜੀ ਸੀ ਉਹਨੇ ਐਂ ਕਰਕੇ ਚਰ
ਆਰਡਰ ਕਰਕੇ ਉਹਨੇ ਪੂਰਾ ਗਲਾਸ ਐਂ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਖਾਬ ਵਿਦ ਫੈਕਟ ਵੇਖ ਰਹੇ। ਹਾਂ ਆ ਪੁੱਤਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਟਾਈਮ ਮਸ਼ੀਨ 'ਚ ਪਾ ਰਿਹਾ। ਉਹ ਜ਼ਮਾਨਾ ਕਦੀਮ ਤੋਂ ਤੂੰ ਸਿੱਧਾ ਸ਼ੇਕ ਵਾਲੀ ਮਸ਼ੀਨ 'ਤੇ ਆਇਆ। ਉਹ ਪਹਿਲਵਾਨ ਜੀ ਐਂ ਕਰਕੇ ਉਹਨੇ ਪੂਰਾ ਗਲਾਸ ਇੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿਆਇਆ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਪਹਿਲਵਾਨ ਜੀ ਹੋਸ਼ ਛੋ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਹਾਂ ਹੋ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ 150 ਰੁਪਇਆ ਦੇ ਦਿਓ। ਪਹਿਲਵਾਨ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ 150 ਨਹੀਂ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋ ਗਏ। ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਨੇ ਉਹ ਪਹਿਲਵਾਨ ਜੀ ਦੇ ਫਰੂਟ ਤੋਲੀ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਉੱਤੇ ਬਰਤਨ ਜਿਹਾ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦਾ ਬਾਟਾ, ਉਹਨੇ 5 ਬਾਟੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਿਰ 'ਚ ਮਾਰੇ ਨੇ। ਤੁਹਾਡੇ ਸਿਰ 'ਚ ਵੱਜੇ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਫਿਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚਿੜੀਆਂ ਨਹੀਂ ਉੱਡਦੀਆਂ, 6 ਚਿੜੀਆਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆ ਕੇ ਕਵਰ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਉੱਡਣ ਲੱਗ ਗਏ। ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਖਾਬ ਬੰਦ ਕਰ, ਤੇਰੇ ਖਾਬ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਫਤਹ ਨਸੀਬ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ। ਉਹ ਬਿਸਮਿਲ ਤੁਹਾਡੀ ਆਂਖੇ ਖੂਬਸੂਰਤ, ਕਿਤਨਾ ਇਹ ਜਗ ਹੈ ਭਾਈ, ਟ੍ਰੇਨ ਮੇ ਸਫ਼ਰ ਕਰਨੇ ਕਾ ਮਜ਼ਾ ਹੀ ਅਲੱਗ ਹੈ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਵਾਹ ਵਾਹ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ। ਪਰਵੇਜ਼ ਜੀ, ਅਗਰ ਆਪਨੇ ਹਮਾਰੀ ਤਾਰੀਫ ਮੇ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਕਹਿ ਦਿਆ ਹੈ, ਤੋ ਫਿਰ ਹਮ ਵੀ ਕਹਿ ਦੇਤੇ ਹੈਂ। ਇਰਸ਼ਾਦ, ਦੂਧ ਕਾ ਜਲਾ ਛਾਜ ਵੀ ਫੂੰਕ ਫੂੰਕ ਕੇ ਹੈ ਪੀਤ। ਕਿਆ ਬਾਤ, ਅਰੇ ਇਹ ਹੈ ਕੌਣ? ਇਹ ਮੇਰੀ ਬੇਗਮ ਹੈ। ਅਰੇ ਬਾਬੀ ਜਾਨ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ। ਅਰੇ ਮੀਆਂ, ਦਾਤ ਦੀਜੀਏਗਾ ਲੇਕਿਨ ਮੇਰਾ ਸ਼ੇਰ ਪੂਰਾ। ਹਾਂ ਜੀ, ਦੂਧ ਕਾ ਜਲਾ, ਦੂਧ ਕਾ ਜਲਾ, ਉਸੇ ਲੱਸੀ ਪੀ ਲੈਣੀ ਚਾਹੀਏ। ਭਾਈਜਾਨ ਫਿਰ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋਣੇ ਜੀ ਨਾ ਜੀ। ਦੂਧ ਕਾ ਜਲਾ, ਦੂਧ ਕਾ ਜਲਾ, ਕੋਈ ਵੀ ਹੋਵੇ ਪਹਿਲਵਾਨ ਕੋ ਆਵੇ, ਅਸੀਂ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰੀ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਫੀਸ ਬਿੱਲ ਲਾ ਦਵਾਈ ਦਿੰਦਾ। ਦਵਾਈ? ਅਬ ਸਾਡਾ ਤੇ ਕੰਮ ਹੀ ਦੁੱਧ ਪੱਤੀ ਦਾ, ਅਕਸਰ ਹੱਥ ਸੜ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਅੱਛਾ, ਉਹ ਫਿਰ ਮੈਂ ਦਵਾਈ ਆਪਣੀ ਇਜਾਦ ਕੀਤੀ। ਅਜਮਤ, ਤੁਹਾਰੇ ਸ਼ੇਰ ਗਲੀਆਂ ਮੇਂ ਤੜਪੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈਂ, ਕਬ ਕਹੋਗੀ ਸ਼ੇਰ? ਅੱਛਾ, ਪਤਾ ਹੈ ਆਪ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੂੰ ਤੜਪੇ। ਆਪ ਸ਼ਾਇਦ ਜਾਣਤੇ ਨਹੀਂ, ਹਮ ਇਨਕੇ ਮਜਾਜ ਖੁਦਾ ਹੈਂ। ਆਪਕਾ ਇਸਮੇ ਗ੍ਰਾਮੀ? ਮੇਰਾ ਇਸਮੇ ਗ੍ਰਾਮੀ ਪਰਵੇਜ਼ ਪਛਤਾਵਾ। ਅਰੇ ਪਛਤਾਵਾ, ਵੋ ਤੋ ਬਾਬੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹੋਂਗੀ ਨਾ। ਆਪਕਾ ਨਾਮ ਕਿਆ ਹੈ? ਪਰਵੇਜ਼ ਪਛਤਾਵਾ। ਅਖਤਰ ਲਾਵਾ ਆਪਕੇ ਵਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਨਾ। आपका नाम परवेज पछतावा है, तो मोहतरमा का क्या नाम है? हमारा नाम तो हम आपको शेर खत्म होने पर ही सुनाएंगे जी। तो अर्ज किया है कि दूध का जला छाज भी है फूंक फूंक के पीता। वाह, क्या कहने। अगर हमें परवेज पछतावा ना मिलते तो हमारे दिल का हो गया था फीता फीता। भाई कुली मिया, मेरे हुजरे में नहीं और कहीं पर रख दो। आसमां लेके आए हो, ले आओ, जमीन पर रख दो। ओहो, ये तो राहत तंदूरी का शेर है। तो अर्ज किया है कि हर चमकती हुई चीज सोना नहीं होती। वाह, क्या ही अच्छे। वो तो नजर आ रही है। क्या ही अच्छे। हर चमकती हुई चीज सोना नहीं होती, जैसे हर कामयाब शायरा नजमा नकचिड़ी नहीं। भाई क्या अच्छे। ये ट्रेन का सफर तो हमेशा से अदीबों को अपनी तरफ खींचता रहा है। उर्दू अदब से लेकर रूस तक जिसने भी कलम उठाया है, उसने रेल का सफर, रेल की सीटी, रेलवे स्टेशन के रोमांस पर ही तो लिखा है। हमारे यहाँ फैज अहमद फैज के नाम पर ट्रेन तो चला दी गई है, लेकिन ऐसा माहौल देखने को नहीं मिलता। भाई वाह मोहतरमा वाह, आपने हमारा दिल जीत लिया। और दिल उन्होंने जीत लिया, तो जिन्ना को तू बैठा है उन्हें लूडो खेल के तेरे को पैसे जीत लेने। नहीं, वो मान जाएंगे भाई। पहले ही मेरे ख्वाब सुनाई जा रहे। हेलो, ख्वाब तू याद आया? वो तू दफा कर आ ख्वाब। एक शहर फेंका उतो ख्वाब मारे। अब मेरी दुकान का ख्याल रखिए, देख किसी ने मेरे कप कुप नू हाथ लाया तो मैं शेरों के फायरिंग कर देनी है। तो आप कहाँ जा रहे हैं पहलवान जी? आज कुश्ती हैगी है। भाई ना शहर देखो ना बयाबां देखो, अब जाने नहीं देंगे आपको। ना शहर देखो ना बयाबां देखो, आंख उठाओ और सड़ा हुआ पहलवान देखो। ला पुत्र, एदी दात तेनू ना कराचियों मिलनी बस। अरे हमारा शेर तो सुनते जाइए। मेहरबानी, मैं तेरे खामों तो पुरबाश। अच्छा मेरी बात सुने, इसका उठाने का मैं 2000 रुपया लूंगा। अच्छा, और साथ आपके ना 150 शेर सुनूंगा। भाई मंजूर। अगर सौदा मंजूर है तो डन। अरे भाई क्या कह रहा है ये? भाई ठीक है, डन है। बता तू, तुम मेरी मंजिल हो, मेरी मंजिल हो, जिसे ढूंढा है बरसों में वही मासूम सा दिल हो। तुम्हें कैसे बता दूं, तुम मेरी मंजिल हो, मेरी मंजिल। 1000 लेना है, 1000 रुपया लांगा रखन दा। आज सर माशाल्लाह, ये साडी खुश नसीबी है। बस ये जो स्टार भी इथे जान लग पे ने, ये सेलिब्रिटी है। आप नहीं जानते? Sorry? ये मजर रंगीला साहब। ओ अच्छा अच्छा, मजर रंगीला साहब। हाँ माशाल्लाह, इतनी फिल्मा इन्हां दियां, मैं तो इन्हां दा बड़ा फैन सी। सी के मतलब? थोड़ी विग वेख के ना फिर मैंने लगा कि किनिया विगा ने थोड़े कोल। ओ स्टाइल बदल दे रही दा, चुके कम एहो जिहा है। किथे जा रहे हो? मैं कह सफर कीता जाए
मैं गड्डी चला चला के थक गया। और वैसे भी मुर्गियां ली गड्डी चलानी बड़ा मुश्किल होता है। हाँ है? हाँ उसकी आवाज़ ही नहीं होती है। यहो जी गल्ला कर रहे हो मोहतरम जी, जी मैं अपनी गड्डी की गल कर रहा, मैं क्या हूँ ट्रेन का सफर करने माशाल्लाह कराची जा रहे हो? नहीं कराची की करना है जाके। हैदराबाद जा रहे हो? हाँ नहीं नहीं मैं हैदराबाद की करना है जाके। सखर रोड़ी जा रहे होगे? मैं की करना है जाके। मुझे लगता है सिर्फ ट्रेन स्टेशन पे आए हैं चिल करने। नहीं मोहतरमा प्लीज मैं जीए बगे जा रहा। जीए बगे इतू तुम ट्रेन तो पहले पहुंच जाओगे अगर पैदल जाओगे तो। की गल है कि जिया बगा जा रहे हो अभी इतू? असल मेरी लोकेशन जिते शूटिंग है। अपना मजर रंगीला साहब जी रक्षा वाले ने सिर्फ 35 रुपए देने से उन्हें जिए बगे तो ला देना सी। नाल तो ला देना सी। नाल उन्हें आप उतर जाना सी। अच्छा जी उत्ते की शूटिंग खैर? मेरी फिल्म का ना है इंसान और गदा पार्ट टू। टाइटल थोड़ा ही गदे का? नहीं नहीं मैं वो इंसान का रोल कर रहा। एक प्यासा आदमी दौड़ रहा है जो खूह ते पहुंचे है। अच्छा जी अगे एक खोता खलोता है। अच्छा। उन्हें पूछे है पानी उन्हें कहा 4 बजे आएगा। खोते ने क्या? हाँ उसकी ड्यूटी होगी उत्थे शायद। दोवां ने एक दूजे ने वेख्या उन्हें कहा हाली अद्धा घंटा पिया है ते फिर पानी आया फिर दोवां ने कट्ठियां पीते। हाली नहीं आया नाल ही सिनेमा सी 3:30 बजे शो चलता सी। दोवां ने कहा फिल्म ही वेख आईए। ਸਾਡਾ ਵੀ ਤਜਰਬਾ ਹੈਗਾ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਫਿਲਮਾਂ ਹੀ ਵੇਖੀਆਂ ਨੇ ਜੀ ਮੋਹਤਰਮ ਇਹ ਫਲੋਪ ਜੇ ਹੱਥ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। देखिए इंसान और जानवर की दोस्ती के ऊपर ना बड़ी फिल्में बनी और कामयाब भी हुई हैं, ये क्यों फ्लॉप होगी? नहीं नहीं वो जड़ी पहले बनी ना जड़ी इन्होंने उस्ताद मोहतरम ने बनाई सुपर डुपर हिट सी हो तो वो लेगेसी को लेके चलेंगे ना। हाँ लेगेसी अगर मनने की थे हद हो गई है। अजय ना उड़ो ठहर के उड़ो। चारी स्टेशन दे उत्ते आके गांधी को 4 पैसे हो जाते ने सुरीली हैगी। yes. इस समय लोग ठीक आएगा इन्हू मेरे ना भेजो स्टूडियो वड़ी गुलूकारा बना देंगे। देखो जी गल सुनो अपना मजर रंगीला साहब पहली गल तो तुम आप स्टूडियो को वड़न नहीं देंदा। की हो गया भाई जान तुसी ए चक्कर से आप अंदर जाना चाहते हो। अगर कोई ऐसा गीत अगर आप करवाना चाहते हैं जी? कोई आपका है कोई लिखा हुआ तो ये रानू गा देगी भाई। बहुत खूबसूरत बात है ये तो। आगे बढ़ना चाहती हो? हाँ जी क्यों नहीं अगे तो मैं भी बढ़ना चाहना वहाँ। आ जाओ अगे आ जाओ हेलो ठीक है। ओ यार इंज नहीं बैठो तुसी हद हो गई है। सुना रानो कोई और गीत। पैसे पुसे हैगे ने कोल? हाँ जी क्यों नहीं असि को फुकरे हां सुनाओ तुसी। देखो तुसी आर्टिस्ट हो नजर नुजर करी दी हुंदी फिर लई दी नहीं हुंदी। दे 5,000। हां ये 5,000 सुरीला गांधी ते इन्ने के हेलो दुआ करना मेरी फिल्म हिट हो जाए। ए फिर 1,000 एक अद्धे दिन हिट होनी जे ये लो ये 200 बाकी के 900 बाद में देंगे। देखो गौर से ए फुकरे शायर ए माचिस की डब्बी से निकलने वाले ए फाका कश इंसान ये 100 रुपया है कुछ थोड़ा सा भाभी का ख्याल करो उसके फेस का ख्याल करो उसकी खूबसूरती का ख्याल करो। यानी कि आपने हमारी सूरत का जो ख्याल किया है वो सिर्फ 100 रुपए? नहीं और भी है भाभी हम आपको देख के 5,000 दे देते हैं। अरे भाई ने तो कुछ नहीं देना। अरे ये लीजिए कमर फ्रॉडिया ज्यादा लग रहा है। ये है ना भाभी से प्यार ये दीजिए। हेलो रानो अरे रानो ते दुआ मेरे वास्ते करी। सुन एक बड़ा सोना गाना है वो सुनानी है। सुना दे। तेरे मुखड़े दा काला काला तिल वे मेरा कट के ले गया दिल वे मेरा कट के ले गया दिल वे मुंडे असियाल कुटिया वे मुंडे असियाल असली नजर नहीं आ रहा है। तेरे मुखड़े दा काला काला तिल वे वाह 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 जी और रानू आज रेलवे स्टेशन दुते देखो शायर फनकार सिंगर यस पर जिन्हें हूं मैं उड़ीकन दिया वो आ जान ना आंख है भरी भरी और साफ कर लो साफ कर लो ऐ देना कर लो। अच्छा मैंने ऐ दसो पहलवान जी नजर नहीं आ रहे आज। पहलवान जी दा भी सारा काम मैं ही कर रहा हूं को मेरे बड़े ने प्रवेश भाई जी भाभी के लिए चाय बनाऊं? हां बनाइए नवील आ जाइए।
बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? मेहमान अटेंशन मास्टर साहब ने नहीं नहीं ये तो अटेंशन मास्टर लगन वाले ने। हां इंशाल्लाह इंशाल्लाह। हां इन जगह नहीं लग रही, इन लग जाना सी। तो ये जॉब दिलवा रहे हैं आपको? नहीं नहीं जॉब भी वो थोड़ी हेल्प कर रहे हैं, कुछ बता रहे हैं। कोई गल है क्या कि उन्हें उदा दा माड़े बंदे ने जॉब लग जाएगी, साड़ी जबान हिलनी है, कम हो जाना है। 35,000 रेलवे ने दिते ने, किसी का भला तो होवे ना। नहीं नहीं एक मिनट एक मिनट, ये कुल्ली की जुबान हिलेगी और किसी को जॉब मिल जाएगी, ये क्या है? तल्लकात होंदे ने। हुण मैनू दसो की करना है। ओ इधर आओ ना तुसी। जी जी देखो उन्होंने 5,00,000 रुपया। ओहो गल ही कोई नहीं है। नहीं मैं वेख लो, मैं कह ये बंदे तो इन्हें लाई दे नहीं होंगे, ये सोच लो। नहीं कोई गल नहीं, बस मेरा भाई जेड़ा ना वो स्टेशन मास्टर लग जाना चाहिए। ऐ तो फड़ो। हाँ जी अब बस ठीक है फिर। सर बेफिक्र हो जाओ, ऐ कदों तक सानू कॉल आ जाएगी? मैं कहता जो तुम काम किया ट्रेन थोड़े घर आ जाएगी। ये आप नौकरी लगवा के देंगे और आपने ये रिश्वत ली है? नहीं नहीं मिठाई जी मिठाई। ये है हमारे मुल्क का निजाम, ग्रास रूट लेवल से लेकर टॉप नॉच तक एक ही थाली के सारे चट्टे बटते हैं। बा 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 डी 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 डरो डा डा बा गा गा डा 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 तू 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 डिप डिप टुक टिक टक टक टुक टिक टक टक टुक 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 तैनू खतरा महसूस नहीं होया? रॉबरी है तो छड्डो ते फेर किथों फड़ा ओए ओए बदमाशा तैनू तेरी मां दे दुपट्टे दी कसम ही किसे नाल पर्सनल नहीं होइदा। अपनी जान छुड़ा ली सी, दूसरे ने अच्छू नू प्यो दी कसम पा दी है। अच्छू ते प्यो नाल प्यार ही बड़ा करता है। बस दुश्मन अच्छू थोड़ी पुटी गई, तेन तेरे चाचिया की कसम सारी पुट दे। और यहां पर वक्त हुआ एक ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद। देवदास वेलकम बैक टू मस्तियां। महंगाई बुलंदतरीन सतह पर पहुंच चुकी है, बिजली तो आवाम पर बिजलियां गिरा रही है, लेकिन एक कामयाब तजर्बा हुआ है वो ये कि अगर मुद्दत कम हो तो हुकूमत मुद्दत पूरी किए बगैर घर नहीं जाएगी। कहीं ऐसा ना हो कि क्रिकेट की तरह सियासत में भी T20 हिट हो जाए। सियासी और मुआशी हालात बहुत गंभीर हो चुके हैं, हर तरफ एक बेयकीनी की सी सूरत हाल है, लेकिन कहा जाता है कि जब कौमों पर ऐसा वक्त आता है तो वो उठकर खड़ी हो जाती है, लेकिन कोई कलम कोई तज्जिया इसकी पेश गोई नहीं कर रहा। ऐसे में हमारे पास और क्या ऑप्शन बच जाता है सिवाय हसन निसार साहब के पास जाने के। तो डमी स्टूडियो में मौजूद हैं हसन निसार साहब, उनसे पूछते हैं कि इनकलाब आखिर कब आएगा। वेलकम टू मस्तियाँ। कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि जैसे बजती हैं शहनाइयाँ सी मेरे कानों में। मुल्क का सत्यानाश हो गया है हसन निसार साहब, और आपके कान में शहनाइयाँ बज रही हैं। आप किताब पढ़ रहे हैं या किताब खा रहे हैं? ओए बीबी ये क्या बेवकूफाना बात की है। मैंने तुम्हें पता है मैं दिन में 25 किताबें चाट जाता हूँ, ये तो एक है। चाट जाते हैं या पढ़ लेते हैं? ये 25 किताबां दे। यू शट अप। एना दोवां नूं वखरा वखरा करो। क्यों जी? दोवां नूं वेख के लगदा दो घरां दी नाली सांझी होई। असीं आपस इंसान ना हो गए, मंडी दे आलू हो गए, वखरे वखरे करन रहे। अगर यही बकवासिया चलनी है तो हसन निसार थोड़ी आंख लगा ले। सो जाओ तुहानूं वैसे भी टाइम लगदा। चुप होए सुनो। एक बीवी शोहर से जानू मुझे दो ऐसी बातें करूं कि मैं खुश हो जाऊं और नाराज भी। मियां जानू तुम मेरी जिंदगी हो और मुझे इस जिंदगी से नफरत है। सर आपके ये आपके इंटेलेक्ट लेवल को क्या हो गया सर? जो इस मुल्क में हो रहा है पिछले 75 सालों से वो देखा नहीं जाता। बहुत हो गई इनफ इज इनफ। और सर माना हमारे मुल्क के बड़े बुरे हालात है, लेकिन मुल्क तो ठीक कर ले, मुल्क नहीं होता मुल्क। ओए छोटी सी जवेद अख्तरी अपने तलफ़ुज़ की सोचो और मुझे ना सिखाओ। सर मैं आपकी बहुत बड़ी फैन हूँ। थैंक यू, लेकिन मैं तुम्हें अपने घर लगा नहीं सकता। ओ राही साहब मैंने अब देखा आपको बड़ी फूलों वाली कमीज पहन। कालेशा काकू दे काउंसलर लग रहा है। बत्ती गई होवे ते इहो जिहा बंदा घर च बहुत तड़ी लांदा। मैं अपने आप नूं करंट ला लैणा जो मैं वेखण डिया। कुड़ी मैनू कहंदी मैनू जुत्ती लै दे सोहणिया, मैं क्या ना गोरीए ना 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 गोरीए अजे सैलरी नहीं आई।
और यो जी बांदरी मथे ते तिलक जरूर लांदी हुंदी। हसन निसार साहब तो बहुत जलाली शख्सियत हैं। ओए नहीं था मैं इतना जलाली, जैसे जैसे मैं परवान चढ़ा, जैसे जैसे मैंने दहलीज की जवानी पे कदम रखा। जवानी की दहलीज पे आपने कदम रखा। हो जाता है एज फैक्टर, बार बार मुझे करेक्ट ना कराओ। लगता है किताबा पुठियां छाप के आने लग पियां तुहाडे। ये तो आप तो कभी आपने जर्दे की अंडी लाइक की। अच्छा संजय लीला बलसाली की यहाँ फिल्म की शूट नहीं हो रही? हाँ, तो बन सबर के आईयो के मार डाला। जेड़ी बिल्ली उकाशा ने पाली नी, उन्हें तो सिर च पंजे मारे। बहुत बड़ा तूफान तुम तक आने वाला है, लेकिन तुम्हारी आंखें बंद है इना। क्या है? आज भी तुम वैसी ही हो। अच्छा, मतलब सर? मतलब अपने काम की पक्की है। छोड़े सर, पकड़ा कब है मैंने। एहो जी छिपकली मच्छर खा के कह रही हूँ, मैंने मटन खाया। अच्छा जब सोरे जाए वो दो महीने पहले पेड़े शुरू कर देंगे ना, पाए ना होने वाले ने रोटियां दे। मिर्जा साहब इतने शशदर होके क्यों बैठे हैं आप? मैं कोई शटर नहीं बैठा, मैं तो इनकी बात सुन रहा हूं। कोई शटर नहीं बैठा। मिर्जा साहब तो समानी बिजली डिगी है, ये सही रहा नहीं, वो खारिश कर दी वापस गई कि नहीं। पर मेरा तुम्हारे को एक सवाल है। ठीक है, लेकिन मेरे पास खुले नहीं है। मैं इशारे देख लो के सवाल नहीं करन दिया। ये शुरू तो जज्बाती हो या कॉलेज लाइफ भी तुम्हारी अच्छी गुजरी है? कोई प्यार मोहब्बत? ओए जालिम क्या पूछ लिया, हमेशा ही पूछे तुम इंजी के। और यह जी बकरी पठिया ट्राली चवाज के फिर इधर टुर पे। अच्छा डड्डू जो पानी च बह के धौन नहीं फैलांदा? शाहजब साहब उधर के नैन नक्श ने। यहोजा बंदा बाथरूम च रोन दिया होंगे कि फ्लश टुट गया। छोड़े इन बातों को, ये बताएं कि आपको ईस्टर्न वेयर पसंद है या वेस्टर्न वेयर पसंद है? वेस्टर्न। अभी तो आपने ईस्टर्न वेयर पहना है, ये सिर्फ दिखावा है क्या? अभी तो आप ईस्टर्न वेयर पहना है, ये दिखावा। ले जी बचपन का एक वाकया आपको बताता हूँ। मैं और मेरा दोस्त हम गए फिल्म देखने, लेकिन टिकट के हमारे पास पैसे नहीं थे। ओहो, फिर कैसे देखी? मैंने दोस्त को बोला अशफाक आंख मार के कि आज मैंने तुझे फ्री की फिल्म दिखानी है, देखता हूँ कि इसका बाप ये हमारे से टिकट लेता है। लो जी हम किसी तरह से स्क्रीन के पीछे आ गए। सारे सीधी फिल्म वेख रहे, ये जो पुठी वेखी जा रहे। गड्डी इधर जा रही थी, लग रहा इधर आ रही। लो जी प्रेम खुलता है, दो फूल आपस में टकराते हैं। क्या मतलब होता है सर इसका? ओए पर्दा होता है वो, तानू तो सीन नजर आना चाहिए, तुसी तो पीछे खलोते हो। भाई वहां पे गाड़ी आती है, गाड़ी में से एक पैर बाहर आता है, ठक पाइप उसके मुंह में होता है, कैमरा यूं पैन होता है ऊपर मुंह पे। हसन साहब मैं आपको कितना मोतबर आदमी समझती थी। होली होली खोल रहे हो। तो मैंने क्या किया? अभी क्या फिल्मी बात? ओए ऐसी मंजर कशी कोई करके नहीं बताएगा। ये पता अच्छा है? जो तुसी फिल्म देखन गए राय साहब, पूरी फिल्म की स्टोरी आपने मेरे सेगमेंट में ही सुननी है, बाहर जाके सुन लेना। लेकिन मेरा दिल वहां पे रोया जब विलन ने उस हीरो को मरवाया, उस हीरो को जैसे दूर से गोली मारी उसने। तुम मेरी बेटी का पीछा नहीं छोड़ रहे थे, आज तुम्हारी जिंदगी का आखिरी दिन है। मैंने तुम्हें ये भी कहा था कि पैसा लो और बेटी का पीछा छोड़ दो। हीरो डट के खड़ा है कि आपने जितनी गोलियां मारनी है मार लीजिए। विलन ने बंदूक चलाई, फिर टशिया मर गया, हीरो को गोली लगी। अरे जी तसल्ली हो गई, हीरो मर गया, फिल्म की स्टोरी खत्म हो गई। फिल्म की स्टोरी खत्म हो गई? नहीं, जब तुम फिल्म देखने गए। यार हो गई फिल्म, यार वो तो दस्या ही नहीं कि जो मैं फिल्म देखने गया मैं मेरे नाल की होया। ओए जाल फिल्म मुक भी गई है, इसके सवाल क्यों नहीं खत्म होते? जब तुम फिल्म देखने गए जी। नहीं आपने क्या करना, लास्ट लाफ इन्हें को कड़वा के छड़ना। लो जी पैजन तुम्हारी लास्ट लाफ निकलेगी, लास्ट लाफ नहीं निकलना। ਛੱਡੋ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਫਿਲਮ ਵੇਖਣ ਗਏ। ਓਏ ਮੈਂ ਕੋਈ ਫਿਲਮ ਨਹੀਂ ਵੇਖੀ, ਫਿਲਮ ਵੇਖਣਾ ਗੁਨਾਹ ਹੈ। ਵੈਸੇ ਮੈਨੂੰ ਤੁਮਸੇ ਗਿਲਾ ਹੈ। ਮੁਝਸੇ ਗਿਲਾ ਹੈ ਆਪਕੋ? ਗਿਲਾ ਹੀ ਬਨਤਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਕੰਟਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਕਿਆ ਹੈ? ਇੱਕ ਆਰਟਿਸਟ ਹੂੰ ਮੈਂ ਸਰ, ਲੋਗੋਂ ਕੇ ਚਿਹਰੋਂ ਪੇ ਮੁਸਕਰਾਹਟ ਹੀ ਬਖੇਰ ਸਕਤੀ ਹੂੰ, ਵਟ ਆਈ ਐਮ ਡੂਇੰਗ। ਹਾਂ ਤੋ ਮੈਂ ਚੱਕੀ ਹੂੰ, ਲੋਗੋਂ ਕੋ ਚੱਕੂ ਮਾਰਤਾ ਰਹਤਾ ਹੂੰ, ਮੈਂ ਵੀ ਇਸ ਮਾਸਰੇ ਮੇਂ ਸੁਧਾਰ ਕਾ ਖਵਾਹ ਹੂੰ। ਲੇਕਿਨ ਮਾਯੂਸੀ ਬੜੀ ਫੈਲਾਤੇ ਹੈਂ। ਓਏ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਗ ਯੇ ਬਾਤੇਂ ਬਰਾਤੇ ਹੈਂ, ਮੇਰੇ ਨਾਮ ਸੇ ਮਨਸੂਬ ਕਰਤੇ ਹੈਂ, ਬਕਵਾਸ ਕਰਤੇ ਹੈਂ। ਓ ਵਾਕਈ ਅਸਨ ਨਸਾਰ ਹੈ ਯਾ ਸ਼ਿਮਲਾ ਪਹਾੜੀ ਸੱਪ ਫੜਨ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? ਲੈਟਸ ਟੇਕ ਅ ਸ਼ਾਰਟ ਬ੍ਰੇਕ ਇਨ ਮਸਤੀਆਂ, ਸੀ ਯੂ ਆਫਟਰ ਦ ਬ੍ਰੇਕ, ਸਟੇ ਟਿਊਨਡ।
मस्तियां में आपको एक मरतबा फिर खुश आमदीद कहते हैं और अब सुनेंगे हम एक खूबसूरत सा गाना। अच्छा मस्तियां तो काफी जोर लांदे हो तुसी। नहीं तो आप नहीं लगाते तो इसका मतलब है मैं भी ना लगाऊं। वाह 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 की शेर सुनाया उन्होंने। आपने जोर सिर्फ खाने पे लगाया हुआ है, परफॉर्मेंस पे नहीं आप। नहीं ये बहुत अच्छी बात है कि इससे लगता है कि जोश है, वलवला है, जज्बा है। आप भी दिखाया करें। कांट क्यू सी में आपने दिन रात लगाता हूँ, तुम्हारे साथ लोगों को हंसाने की कोशिश करता हूँ। लाला आपने लोगों को हमेशा बोर करने की कोशिश की, हंसाने की ना। लाले दा जिड्डा कर देना मोटरसाइकिल दे पीछे बैठ के अगले बंदे नूं ये नहीं कह सकदा ध्यान ना लगे टोया ही। हांसा वर के बंदे भी बड़े असूल पसंद होंदे ने जी। अच्छा जी शादी ते कल्ले चले जांदे ने, अगले कहंदे ने भाभी बच्चे कहां है, कार्ड पे लिखा ही नहीं। लाले दा जिड्डा कर देना सारी जिंदगी तरसदा मैं भी किसे बूहे चो इंज करके नंगा। भाई साहब रिक्वेस्ट है आपसे थोड़ा आहिस्ता बोलें। थोड़ा आहिस्ता बोल तेरी ख्यार होवे, आगे रिसर्चर जेरे तमीर है। एहो जे कपड़े ना पाया करो, चाहत फतेह अली खान दी कजन लगन दा। क्या हुआ अबू बकर भाई आपको क्या हुआ? बहुत ऊंची बोलता है यार। नहीं आप उस पासे सीट लो आलो। देखो उस पासे दे दो यार। तो आप उनके साथ बैठे क्यों, इधर बैठ जाते? डायरेक्टर ने बिठाया। फिर तो सबके झड़ जाने चाहिए इनके। मैं बताता हूँ क्यों झड़े होंगे। मैनू लगता है बिल्ली का बलूंगड़ा चाउ चाउ कर दी आ गई। मोहतरमा व्हाट इज दिस चाउ? बचाओ, सेव मी, प्लीज हेल्प मी। श्योर श्योर हम सब आपकी मदद करेंगे। कहाँ से आई है? लग तो रहा है कि किसी शादी से भाग के आई। मैं किसी की नहीं, मैं तो अपनी ही शादी से भाग के आई हूँ। क्यों भाग के आई है आप शादी से? मेरा शो चल रहा है, जरा जल्दी बता। आपको आपके शो की पड़ी और यहाँ मेरी जिंदगी का शो खराब हो रहा है, इसको तो उतारो। शादी की खुशी नहीं उसका नथ क्यों पहनूं मैं? आप पुलिस स्टेशन जाए ना, यहाँ पे क्या करने आई है? पुलिस वाले कहाँ किसी की बात सुनते हैं। हुआ क्या है कि अपनी शादी से भाग के आ गई हैं आप? हम उनको मौका देते रहे और वो हमें धोखा देते रहे। आप गालिबन कोई राइटर हैं? शेर कहा है तो शायरा हुई ना। अच्छा शायरा हैं। हमारे साथ धोखा हुआ है। रुखसाना तेनू लब दे भाजी। शुक्र है तुसी आ गए, तुहाडी बच्ची नाल धोखा हो गया। ए मेरी बीवी है। रुखसाना मैं तुझे दीवानों की तरह ढूंढ रहा था और तुम यहाँ पैच वर्क करवा रही हो। चलो आओ मेरे साथ। नहीं मैं नहीं जाऊंगी। क्लियर करो, पंजाब नहीं जाऊंगी या लंदन नहीं जाऊंगी? क्यों तंग कर रहे, जाए यहाँ से। बाजी ये मेरी बीवी है, मेरा इससे निकाह हुआ है। हो चुका है जी, हो चुका है। तेरा लेने आया हूँ। तेरा बंदा है बीवी कहना? दुपट्टा इंज पड़ो मैं सी लेनी। सारे बहुत शरारती हैं। अच्छा एहो जे लाड़े की हमेशा बरात लेट हुंदी, रूप ही नहीं चढ़दा। आपकी शादी इनसे हो चुकी है? हमारे साथ धोखा हुआ है। क्या? ये तो वो है ही नहीं जिसकी तस्वीर हमें दिखाई गई थी। दिस इज वेरी सैड, लेकिन क्या करें, ये घर घर की कहानी है। क्योंकि देखे ना कि हमारे मुआशरे में 50% जो शादियां होती हैं वो होती हैं घर वालों की रजामंदी से, और ज्यादातर शादियों में लड़के और लड़की की पसंद शामिल ही नहीं होती क्योंकि वो शादियां होती हैं खानदानों का इत्तेहाद। और यही वजह है कि इसी साल की रिसर्च उठा के आप देख लें, एक साल में 13,000 खुला के केसेस फाइल हो चुके। जब जहनी हम आहंगी नहीं होगी, पसंद को मद्देनजर नहीं रखा जाएगा, बेजोड़ शादियां की जाएंगी तो यही अंजाम होगा ना। तुहानू इस गल का पता है कि शादी हाल कितनी रौनक सी? हां जी, अजे दूल्हा उथे पहुंचिया नहीं सी। फिर तुहानू पता है कि अनाउंसमेंट हुंदी है कि दूल्हे दी एंट्री हुंदी स्पॉटलाइट च, नार चल रहे हुंदे ने, फायरवर्क इन करके ऐलान होया कि दूल्हा आ रहा है, स्पॉटलाइट लगी है। ठीक है, सब तो पहले स्पॉटलाइट वाला बेहोश होया, उस तो बाद फुल लाइट हुई है, वेटर दौड़े ने, वेटर तो बाद बरात ने टर्न किया इस गल, फिर सारी बरात दौड़ी है, फिर उस बाद प्यो की चीक निकली के क्यों आने।
ਜਦੋਂ ਦੇ ਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਬਾਹਰ ਰਹਿੰਦੇ ਸਨ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਵੇਖਿਆ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਉਸ ਬਾਅਦ ਬੱਚੀ ਦੌੜੀ ਸਾਰੇ ਦੌੜ ਗਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਕਿਹਾ ਜੀਵੇ ਲਾੜਾ ਜਿਹਨੇ ਧਿਆਨ ਕੀਤਾ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮਰ ਲਾੜਾ ਅੱਛਾ ਇਹ ਵੀ ਹਮਾਰੇ ਕਲਮੀ ਹੈ ਜੋ ਸ਼ਾਦੀ ਮੈਰਿਜ ਬਿਊਰੋਜ਼ ਹੈ मोस्टली तो रजिस्टर्ड ही नहीं होते और फिर ये जो रेज्यूमे देते हैं ना दूल्हे अपनी उसमें कोई भी फोटो लगा देते हैं चाहे उसमें फिल्टर्स लगे हो क्या पता वो 20 साल पुरानी हो क्या पता इनकी फोटो को सिगरेट के फिल्टर लगे थे और मैं कहना कि इनू पानी वाला फिल्टर भी ला दो फिर भी मुंह ठीक नहीं तो शादी की तकरीबात में इनके चेहरे पे नजर नहीं पड़ी आपकी हम मशरकी खातून है हमने अपना घूंघट ना उठाया था तेरे सदके मशरकी तो ब्याह तो दौड़ आई है ते मशरकी ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਲਈ ਦੁੱਲੇ ਦੇਵ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹਮ ਫੇਸ ਹੈਗਾ ਵਰਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁੜੀ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਦੇਖੋ ਜੇ ਨਾਮ ਨਾਸਰ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਤੇ ਇਨਸਾਨ ਹੀ ਹੈ ਨਾ ਵਿਚਾਰਾ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਤੂੰ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਾ ਆਪਨੇ ਨੇ ਹਮਾਰੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਰਸਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਿਕਾਹ ਕੇ ਬਾਅਦ ਖਾਣਾ ਖਿਲਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਦੁਲਹਨ ਕੋ ਤੋ ਜਬ ਖਾਣੇ ਵਾਲੀ ਪਲੇਟ ਕੇ ਸਾਥ ਇਨਕਾ ਹੱਥ ਆਇਆ ਉਹਦਾ ਹੱਥ ਅੱਗੇ ਆਇਆ ਇਹ ਸਮਝੀਏ ਪੰਜ ਕਵਾਬ ਆਏ ਨੇ ਆਪ ਕੀ ਚਾਹਤੀ ਹੈ ਮੈਂ ਖੁਦਕੁਸ਼ੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹਤੀ ਹੂੰ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹਤੀ ਹੂੰ ਨਹੀਂ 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 ਅਸੀਂ ਜਾਣਾ ਚਾਹਤੀ ਹੂੰ ਨਹੀਂ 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 ਸਾਥ ਹੀ ਰਹੇ ਇੱਕ ਹੀ ਬਾਤ मोहतरमा कभी कभी चेहरे बहुत धोखा देते हैं हो सकता है वो दिल के अच्छे इंसान हो कंसिडर करें जिनका चेहरा इतना मैला है उनका दिल कितना मैला होगा कभी कभी ये मुझे सताए कभी कभी ये रुलाए बंद करो ये आवाज फकत मेरे दिल में हेलो हेलो ये मरग तो बहुत दिगाने ने अच्छा देखिए अपना ये जो डोमेस्टिक प्रॉब्लम है ना घर में जाके सॉल्व करें क्योंकि यहाँ मेरा शो चल रहा है अच्छा आप इन्हीं कल कर रहे हैं होगा बीए कीता है देखें ये तुम्हारी जो डोमेस्टिक्स है ना आप हर किसी को अपनी तरह अनपढ़ समझते हैं लड़की अच्छी खासी पढ़ी लिखी लग रही है नाल मकैनिक खलोता है इस गल की समझ आउंदी है ओके पहले जो कहा था वो आपके लिए भाई साहब अपने रोले अपने कार जाके मुकाओ जाओ वेरी गुड इन्हों वेखो नहीं किया नहीं पहले तो कोई रिएक्शन ऐसी होता बेटा उन नकाह हो गया तेरा ठीक है जो ये मिट्टी ये गारा है सोना तेनू मैं कह नहीं सकता नसीबां दा पुत्र घर वसा ही लै ना भाई अन्ना रोला ते अज मैं मुका के जावांगी या अज मैं मर जांगी ते या इन मार दे नहीं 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 मेरे पुत्र चला दी दी होंदी है पुत्र सन सारेन गवाही देनी पैनी है इनू बाहर जाके गोली मार क्योंकि एडी गंदी गवाही मैं नहीं दे सकता बाहर जाए ना गोली ना मारी मैं लो जी कुड़ी का निशाना सही जे कुड़ी को गलती हुई है पांच छह मारने चाहिए नहीं मरेगा और इसके साथ ही आपसे इजाजत चाहेंगे आपसे मुलाकात होगी अगले एपिसोड में अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज़